मोहम्मद बशीर साहब हैं जर्मनी से मंसूर साहब इन्होंने कहा कुरान करीम मोबाइल पर पढ़ना होता है आजकल आपको पता है ये सहूलत है वो कहते हैं वज़ू तो होता है मगर हाथ साफ़ नहीं होते इस बारे में वजात करते हैं मुख़िर तौर तो पर हम आखिर पे हैं काफ़ी सवाल हैं बेहतर तो ये है कि कुरान करीम आ, को एक तवज्जो के साथ पढ़ने के लिए जो मुसफ़ है वही इस्तेमाल किया जाए और ख़ास तौर तो पर रमज़ान में अगर मुसफ़ इस्तेमाल करके इंसान पढ़ता है तो बहरहाल उसका एक एक तकदस बरकरार रहता है उस हवाले से लेकिन ये हरगिज़ मौक़ नहीं है कि वो जायज़ नहीं है मोबाइल से देख के पढ़ना या फिर आईपैड से देख के पढ़ना जायज़ नहीं है पढ़ सकते हैं उसमें कोई ऐसी हरज वाली बात नहीं है मुझे हज़रत खलीफतुलमसी हलमामी सैद्ला बिन चजी की एक हिदायत याद आ रही है जिसमें हजूर ने यह फरमाया था कि जो हमारे जमाती फंक्शन होते हैं उनमें कोशिश करनी चाहिए जब जमाती फंक्शन में किसी को तिलावत के लिए बुलाया जाए तो वो कुरान करीम से देख के तलावत किया करें ना कि मोबाइल से या आई पैड वग़ैरह से देख कर तो इस हवाले से तो बेहतर तरीका तो जो आम है वो यही है अलबतः ये बात भी बड़ी वाज़ है कि इसके लिए वजू की शर्त हरगिज़ नहीं है क्योंकि बाज़ लोग समझते हैं कि वज़ू होना चाहिए कुरान करीम पकड़ने के कुरान करीम पढ़ने के लिए या उसको पकड़ने के लिए या उसको या बाज़ा बड़े अजीब गरीब से सवाल मतलब में पैदा होते रहते हैं कि मसला हमने मोबाइल में जो है वो कुरान करीम रखा है तो हम वाशरूम जाना चाहते हैं तो इसी हालत में चले जाएँ यानी तो ये बाज़ाओकात तो वहमों इन वहमों में नहीं पढ़ना चाहिए देखें एक जो हाफ़िज़ है जिसने कुरान करीम हिफ्स किया हुआ है उसके तो जहन में हर वक़्त कुरान करीम है और वो हर वक्त उसकी तिलावत दिल में भी करता है और वैसे भी और उसी हालत में वो हर जगह जाते हैं तो इस तरह बिल्कुल बुनियादी चीज़ पर जा के हमें वहम नहीं करना चाहिए और कुरान करीम पढ़ने के लिए ये शर्त बहरहाल नहीं है कि बावजू हों या आपके हाथ हर सूरत में साफ़ हों अगर कर लेते हैं तो बहुत बेहतर है और ये इंसान के अपने दिल का तकवा है क्योंकि कुरान कुरानी में आता है वामम शायर अल्लाह मिन मन तक्वा, मिन तकवल कुलूब कि जो अल्लाह तला की कायम करदा जो निशानियां हैं उनकी इज़्ज़त करता है तो ये दिल के तकवा की कीमत है तो अगर वो इसमें भी दिल का तकवा उस हवाले से आ, वो एहतियात करते हैं तो ये उनका अपना मौक़ है जी